Welcome back everyone. I hope and pray that you all are staying very safe and well at your home and enjoying our summer classes, right? So far everything is going in the right direction. Everyone is performing very well. Some of the students have already joined the institution and many of you are planning to join Pragati. That is a good sign for us, right? And so far we have discussed about the several factors, several topics in the chapter, the first, very first chapter. Today, this lecture is going to be a little bit, theoretical. But eventually we are going to finish this chapter off, right? So today we are going to discuss about the law of chemical combinations, right? We have different laws, I think 5 laws are there, right? So we will discuss eventually one by one, and at the end of the discussion we all will be pretty comfortable to solve all the questions of the first chapter, right? So the first chapter is going to be completed today. After this lecture I am planning to work on atomic structure if time permits. Otherwise we have a very wonderful faculty, Jolly Madam. She will be taking over organic classes, right? So I do not have a video, but eventually I'd try to get her introduction to you, to all of you. So let us concentrate on these laws which we are going to study. And although this part is theoretical, but you will be once you start solving the numericals or the questions from the competitive examinations, you'll get to know that a lot of questions in the previous years have been asked from these simple topics. Although they seem to appear theoretical, but they find a large application, and you will get to know it especially when we discuss states of matter in gaseous laws, ideal gas and real gas. There it will find its applications. Okay, so start with laws of chemical combination. So we have 5 laws, we will discuss one by one. So for the students who might be seeking relaxation from the numericals, this one is for you, right? So the first topic is law of conservation of mass. Law of conservation of mass. So we are taught this topic since our childhood, that neither matter is created nor it is destroyed. So basically this law is working on the theory of the concept which I told you, that no matter is, or simply matter is neither created not destroyed. So when we perform a chemical reaction, suppose you are taking a beaker in which you are performing an experiment to carry out a simple chemical reaction in which you are taking reactants and you get product. So the mass of substances before reaction is equal to the mass of substances after reaction. Mass of substances after reaction. You are carrying a reaction, so you take reactants, so the sum of the masses of all reactants is x grams. That is before reaction. At the completion of reaction, you have certain products and byproducts. So if you take out the mass of the product at the end of the, or at the completion of the reaction, it must be equal to x grams. So reactant, mass of reactant must be equal to mass of product, and that is the law of conservation of mass. ठीक है, तो इसी का एप्लीकेशन हम लोग लास्ट क्लास में किए थे जब
about a chemical reaction for finding the limiting reagent, right? So why do we actually balance the chemical reactions? To establish this or to verify this law that mass before reaction and after reaction must be equal. This is 2H2 plus O2 converting to 2H2O. देख लो इसे कितना है ये H2 means 2 gram into 2, 4 gram plus 32 gram before reaction is equal to 2 moles of H2O. That means 18 into 2, 2 into 18, 36 gram before reaction and 36 gram after reaction. This is all about law of conservation of mass. यहाँ से एक चीज और पता चलता है, why do we actually balance out a chemical reaction? To establish this law of conservation of mass. Moving ahead with the second law, right? So the second law is also pretty well known to everyone. क्योंकि ये चीज जब हम लोगों को 9th class 8th 9th में especially 9th में आई थी जब पढ़ाया जाता है pure substance और impure substance का, वहाँ पढ़ाता है एक topic compounds. वहां पर बताया जाता है कंपाउंड्स के अंदर क्या होता है, एक फिक्स रेशियो होता है, राइट? तो सेकंड लॉ इज लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शंस. लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शंस, तो ये लॉ को पढ़ना है भले ही कितना भी थ्योरेटिकल हो. तो कंपाउंड जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें बताया जाता है कि ईच कंपाउंड, राइट, हैज अ डेफिनेट प्रोपोर्शन ऑफ एलिमेंट्स बाय वेट. तो वहां पर बाय वेट हम लोग बोलते नहीं है, बस हम लोग बोल देते हैं कि दे आर इन अ फिक्स्ड रेशियो, दे बियर अ फिक्स्ड रेशियो. कंपाउंड के अंदर जो एलिमेंट्स होता है उनका एक फिक्स्ड रेशियो होता है. तो लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन भी वही बोलता है, राइट, कि इररिस्पेक्टिव ऑफ सोर्स, इररिस्पेक्टिव ऑफ सोर्स, केमिकल कंपाउंड्स, केमिकल कंपाउंड्स, राइट, और द एलिमेंट्स ऑफ अ केमिकल, चलो इसे लिख लेते हैं, केमिकल कंपाउंड्स बेयर अ सिंपल रेशियो, सिंपल एंड फिक्स्ड रेशियो, सिंपल एंड फिक्स्ड रेशियो ऑफ एलिमेंट्स ऑफ इट्स एलिमेंट्स, कर देते हैं ऑफ इट्स एलिमेंट्स बाय वेट, राइट. तो यहां पर एक वर्ड में अगर बोले कि प्रोपोर्शन ऑफ एलिमेंट्स, प्रोपोर्शन ऑफ एलिमेंट्स, राइट, प्रोपोर्शन ऑफ एलिमेंट्स ऑफ अ कंपाउंड इज फिक्स्ड और कॉन्स्टेंट इररिस्पेक्टिव ऑफ सोर्स. वो तो होता है कंपाउंड में वही पढ़े, जैसे H2O, तो H2O में H इज टू O का रेशियो क्या होगा, 2:1, राइट. उसी तरीके से H2O2 इसका रेशियो क्या होगा, 2:2, राइट. तो ये क्या हो रहा है यहाँ पर कि ये H2O या फिर किसी सोर्स से मिला या फिर हम अपने लैब में उसको सिंथेसाइज किए, तो किसी भी कंडीशन में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो 2:1 ही होगा, चाहे तुम तो वाटर को कहीं से एक्सट्रैक्ट कर रहे हो या फिर अपने लैब में बना रहे हो. सो इररिस्पेक्टिव ऑफ इट्स सोर्स द केमिकल कंपाउंड, अगर वाटर है तो यूनिवर्स में कहीं भी मिलेगा, उसका रेशियो क्या होगा, 2:1 का, किसका, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, मतलब प्रोपोर्शन ऑफ एलिमेंट्स दे विल ऑलवेज बी इन अ फिक्स्ड रेशियो, तभी तो हम उसको कंपाउंड बोलते हैं, राइट. प्योर सब्सटेंस में ये चीज आया था कि कंपाउंड क्या होता है, वहां हम लोग लिए थे फिक्स्ड रेशियो, तो कहां से बोल पाए, क्योंकि ये दिया गया था लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन. तो ये देने वाले कौन थे, इनका नाम था साइंटिस्ट, उनका नाम था जोसेफ प्राउस्ट, गिवन बाय जोसेफ प्राउस्ट. तो इन्होंने ये लॉ दिया और इसका एप्लीकेशन हम कहा कि जब कंपाउंड का डिस्कशन करते हैं तो हम आसानी से बोल देते हैं कि दे बियर अ फिक्स्ड रेशियो ऑफ इट्स एलिमेंट्स, राइट. तो वो कहां से है, जोसेफ प्राउस्ट का लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन. अच्छा, हाइड्रोजन पेरोक्साइड कहीं से मिले, नेचर से मिले, सिंथेटिक हो या कहीं से एक्सट्रैक्ट कर रहे हो, राइट, तो उस केस में हमेशा इसका 2:2 का रेशियो होगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, राइट. तो इस चीज का ध्यान रखना कि इनका जो प्रोपोर्शन होगा एलिमेंट का वो हमेशा फिक्स्ड होगा, चाहे वो लैब में बने या कहीं से एक्सट्रैक्ट हो. वाटर यूएसए में भी 2:1 होगा, इंडिया में भी 2:1 होगा, और इंडिया के डिफरेंट स्टेट में भी जाएंगे तो उस वाटर का रेशियो क्या बदलेगा, नहीं, क्योंकि
फिक्स रेशियो होगा उसके एलिमेंट्स का, राइट। तो यही है हमारा लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। ठीक, नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग, बहुत ही थियोरेटिकल चीज है लेकिन पढ़ना जरूरी है। तो ये चार लॉ से कुछ दो बार क्वेश्चन देखोगे अगर, तो 1987 या 88 ऐसे हम देख रहे थे, एक फिक्स्ड क्वेश्चन मास से एक फिक्स्ड क्वेश्चन था डायरेक्ट। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन हम देख रहे हैं, थर्ड लॉ वो है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना, अभी तक क्या पढ़ेंगे लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन, अभी पढ़ेंगे लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, राइट। तो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन क्या है, या लॉ ऑफ मल्टीपल रेशियो भी बोल सकते हैं, राइट। लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन इट वाज गिवन बाय डाल्टन, ये डाल्टन के द्वारा बनाया गया था। इसमें बोला गया इफ, ध्यान देना इस चीज पे, इफ टू एलिमेंट्स कंबाइन रिएक्ट, भी बोल सकते हैं कंबाइन टू फॉर मोर देन वन कंपाउंड, मोर देन वन कंपाउंड, राइट, देन द मासेस ऑफ, देन द मासेस ऑफ एलिमेंट, मासेस ऑफ एन एलिमेंट विच कंबाइन विथ the fixed mass, which combined with the fixed mass of other element are in simple whole number ratio. इसको हम लोग देखेंगे, सिंपल रेशियो होगा होल नंबर होगा इसका, ठीक है, लैंग्वेज से ध्यान में। तो इसमें बोल क्या रहा है कि टू एलिमेंट्स कंबाइन कर रहा है, एक एलिमेंट ए और दूसरा बी है, सो देन द मासेस ऑफ एन एलिमेंट विच कंबाइन्स विद द फिक्स्ड मास ऑफ अदर एलिमेंट, यानी कि फिक्स्ड मास होगा एक एलिमेंट का, मान लेते ए का फिक्स्ड मास है, तो बी का दो मास होगा तभी तो अलग अलग कंपाउंड बनाएगा, सो मासेस ऑफ बी विल ऑलवेज बी इन अ सिंपल एंड होल नंबर रेशियो, सिंपल एंड होल नंबर रेशियो। अब कैसे होगा देखते हैं, यानी कि मान लो कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से दो कंपाउंड बना, क्या क्या बना, H2O बना और एक बन गया H2O2, ठीक है। तो यहां पर देखो कि किसका फिक्स्ड है, ए मान लेते हैं H2 फिक्स है दोनों में, H2 इज फिक्स, सो व्हेन द मासेस ऑफ एन एलिमेंट विच कंबाइन्स विद द फिक्स्ड मासेस ऑफ अदर एलिमेंट, तो ये हो गया अपना अदर एलिमेंट जिसका कि फिक्स मास है क्योंकि H2 तो कॉमन है, देन द मासेस ऑफ एन एलिमेंट, मास किसका O2 और O, ठीक है। तो यहां पर एलिमेंट जिसका फिक्स मास है, फिक्स मास किसका है, फिक्स मास ऑफ H2 हो गया, और डिफरेंट मास किसका है, तो वो हो गया डिफरेंट मास ऑफ ऑक्सीजन, डिफरेंट मास किसका हो गया ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि यहां बोल रहा है कि ऑक्सीजन का जो डिफरेंट मास होगा वो एक सिंपल होल नंबर रेशियो में होना चाहिए, यानी कि ये देखो H2O और दूसरा हो गया H2O2, तो ये फिक्स हो गया है, तो इसका मास जो है एक सिंपल होल नंबर रेशियो में होना चाहिए, तो ये हो गया 16 ग्राम और ये हो गया 32 ग्राम, तो ये ऑलवेज एक फिक्स रेशियो में हो गया, दैट इज 1:2। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लो CO2 और दूसरा हो गया CO, तो C का एक फिक्स मास है, सो द एलिमेंट द मासेस ऑफ एन एलिमेंट इज कंबाइंस विद द फिक्स मासेस ऑफ अदर एलिमेंट, तो फिक्स मास का क्या हो गया, तो मासेस ऑफ अदर जो एलिमेंट है O है हमारा, उसका रेशियो कैसा होना चाहिए, सिंपल होल नंबर रेशियो होना चाहिए, तो O यहां पर फिक्स नहीं है, तो इसका क्या होगा O2 और O का जो रेशियो होगा 32:1 क्या हो गया इसका, सॉरी 32:16, तो 2:1 उल्टा लिखेंगे तो 1:2, तो ये हमेशा क्या है कि एक फिक्स रेशियो होगा, यानी दो एलिमेंट कंबाइन करेगा, अगर दो एलिमेंट के कॉम्बिनेशन से एक कंपाउंड से ज्यादा बन रहा है, जैसे सी और ओ के कॉम्बिनेशन से CO2 बन रहा है और सी और ओ के कॉम्बिनेशन से CO बन रहा है, एक कार्बन डाइऑक्साइड एक कार्बन
मोनोऑक्साइड। तो ऐसे केस में फिक्स मास वाले को छोड़ दो, जो अनफिक्स्ड है उसके लिए क्या होगा कि उनका जो मास होगा वो हमेशा एक होल नंबर सिंपल रेशियो में होगा। जैसा कि एग्जांपल देखें, एच और ओ के कॉम्बिनेशन से क्या बन रहा है, एच टू ओ भी बन रहा है, और एच और ओ के कॉम्बिनेशन से हमारा एच टू ओ टू भी बन रहा है। तो इस केस में हाइड्रोजन का मास तो फिक्स हो गया, फिक्स किसका नहीं है, ऑक्सीजन का मास। ऑक्सीजन का मास हमेशा क्या होगा, हाइड्रोजन के साथ अगर कंपाउंड बना रहा है और दो कंपाउंड बना रहा है तो उस दोनों ही कंपाउंड में, या तीन कंपाउंड बना रहा है तो उस दोनों ही तीनों ही कंपाउंड में क्या होगा कि उनका एक फिक्स रेशियो होगा, उनके मास का जो है फिक्स रेशियो होगा। मासेस ऑफ द अदर एलिमेंट मस्ट बी सिंपल एंड होल नंबर सिंपल एंड होल नंबर रेशियो। ये चीज समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसमें तुम इमेजिन कर सकते हो कि नाइट्रोजन के साथ अगर ऑक्सीजन रिएक्ट करेगा तो नाइट्रोजन ऑक्साइड बनाएगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनाएगा। तो उस केस में भी NO और NO2 में देखो, N फिक्स हो गया, ऑक्सीजन उसका मास हो जाएगा 1:2 का। ये चीज ध्यान में रखने का है कि दो एलिमेंट कंबाइन कर रहे हैं नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, उससे दो कंपाउंड बना NO और NO2। तो NO और NO2 में N तो फिक्स हो गया, फिक्स कौन है, ऑक्सीजन, उसका मास जो होगा वो हमेशा फिक्स रेशियो होगा। तो ये एप्लीकेबल कहां है, जब दो एलिमेंट रिएक्ट कर रहा है, कंबाइन कर रहा है और मोर देन वन प्रोडक्ट बना सकता है, पॉसिबिलिटी है या बनाता है, तो उस केस में जो हमारा प्रोडक्ट का जो रेशियो होगा उसमें फिक्स के अलावा जो है, जो एलिमेंट फिक्स नहीं है उसका मास हमेशा एक सिंपल होल नंबर रेशियो में होगा। दिस इज ऑल अबाउट लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, ठीक है, समझ में आ गया होगा। इसका एग्जाम्पल इमेजिन करो और खुद से प्रैक्टिस करो इसको तो समझ में आएगा, ऐसे क्वेश्चन करवाया जाएगा। एक सेकेंड तो क्लीन करो, फोर्थ लॉ जो है अपना वो है गाय लुसेक्स, गाय लुसेक्स लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम्स, गाय लुसेक्स लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम्स। तो ये बेसिकली लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन जिस उसी टाइप का है, ठीक है। डेफिनेट प्रोपोर्शन में हम क्या करते थे, कंपाउंड के अंदर जो भी एलिमेंट है उसका मास जो है या वेट जो है वो एक डेफिनेट रेशियो में होगा, फिक्स रेशियो में होगा, चाहे वो कहीं से भी है। तो गैसियस वॉल्यूम्स में क्या होता है, इसमें ध्यान रखने का है कि गैसेस विच आर कंबाइंड इन अ रिएक्शन और प्रोड्यूस, राइट, दे डू सो इन अ डेफिनेट रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स, दे डू सो इन अ डेफिनेट रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स। यानी गैस जो किसी रिएक्शन में कंबाइन कर रहा है या प्रोड्यूस हो रहा है तो उसका कॉम्बिनेशन या प्रोडक्शन बोथ मस्ट बी फॉलोइंग दिस लॉ। वो क्या होगा कि वो एक डेफिनेट रेशियो ऑफ वॉल्यूम में प्रोड्यूस होगा। जैसे कि एक एग्जांपल है H2 और O2 से बनता क्या है हमारा 2H2O, यही तो बन रहा है, ठीक। तो इसमें देखो अगर ये 100 ml लिए हैं, ये 50 ml लिए हैं, ये बन रहा है मान लो 100 ml, तो यहां पर ध्यान देंगे यहां कॉम्बिनेशन हो रहा है क्योंकि H2 गैस है, O2 गैस है, वाटर वेपर भी बन रहा है हमारा, यहां पर वाटर वेपर है, H2O वेपर गैसेस फॉर्म, राइट। तो 100 ml और 50 ml का रेशियो क्या होगा, 2:1, यानी कि कॉम्बिनेशन ऑफ गैस और रिएक्शन ऑफ गैस मस्ट बी इन अ सिंपल एंड फिक्स रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स, उसका एक डेफिनेट रेशियो होगा, तभी जाकर के वो कंबाइन करेगा और या फिर प्रोड्यूस होगा। तो ये सिंपल सा बात है, इस चीज को हम लोग जोड़ के देख सकते हैं कि लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन जो है जस्ट उसी का ये एक एक्सटेंशन है। बट एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इस चीज को यूज करके बाद में बहुत सारा हम लोग एक्सपेरिमेंट किए और उसको हम लोग फिर इससे वेरीफाई किए। तो ये दोनों ही लॉ एक तरीके से पैरेलली चलता है और मीन करता है सेम बात को, लेकिन यहाँ पर ये स्पेशली किसके लिए, गैसियस वॉल्यूम के लिए, कि एक रिएक्शन में गैसियस गैस जो है वो या तो कंबाइन करेगा क्योंकि ये 100 ml 50 ml, तो एक फिक्स वॉल्यूम में करेगा।
पहले हम मास की बात कर रहे थे, अभी किसकी बात कर रहे हैं? वॉल्यूम की, ठीक है। तो वो गैस का जो वॉल्यूम होगा वो फिक्स रेशियो होगा, तभी जाकर के वो कंबाइन करेगा और प्रोडक्शन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो दे डू सो इन फिक्स रेशियो या फिर डेफिनेट रेशियो बाय वॉल्यूम। यहाँ पर है गैस का वॉल्यूम, डेफिनेट प्रोपोर्शन में हम लोग वेट पढ़ते थे। तो यहाँ पर क्या है कि गैसेस व्हेन दे डू कंबाइन और आर प्रोड्यूस इन अ केमिकल रिएक्शन, दे डू सो बाय दे डू सो इन अ डेफिनेट रेशियो ऑफ रेशियो बाय वॉल्यूम्स या ऑफ वॉल्यूम्स चलेगा, ठीक है। तो उसका एक एग्जाम्पल देखिए, H2 गैस और O2 गैस का कॉम्बिनेशन हमेशा 2:1 का है, तो उसके वॉल्यूम का क्या है, ये अगर 100 ml लेंगे तो ये 50 ml लेंगे, तभी जाकर के हमारा प्रोडक्शन होगा, राइट। तो ये इस चीज को ध्यान में रखना है कि ये वॉल्यूम का रेशियो जो होगा हमेशा फिक्स होगा, डेफिनेट होगा, ठीक है। तो ये काफी थ्योरेटिकल जो लॉ अभी जो पढ़ने जा रहे हैं इसका एप्लीकेशन मोल कंसेप्ट में भी है, और आगे जाके जब स्टेट्स ऑफ मैटर पर होंगे, इवन NCERT क्लास 12 में कुछ न्यूमेरिकल है जो कि बहुत ही अच्छा न्यूमेरिकल है और सिर्फ इस कॉन्सेप्ट को यूज करता है और कुछ नहीं। तो वो लॉ क्या है, फिफ्थ लॉ जो है हमारा वो है एवोगैड्रो लॉ। तो जो एवोगैड्रो नंबर बने थे वही एवोगैड्रो लॉ है। तो साइंटिस्ट का नाम क्या था, एवोगैड्रो। ये बताए, और ये बहुत ही ब्यूटीफुल चीज है, राइट, कि इक्वल वॉल्यूम ऑफ डिफरेंट गैसेस, ये भी किसकी बात कर रहा है, गैसेस की बात कर रहा है, एक्सक्लूसिवली गैसेस की बात कर रहा है, डिफरेंट गैसेस, तो हम कैपिटल में लिख लेते हैं इसको, ठीक है। ऑफ डिफरेंट गैसेस एट, ये कंडीशन मस्ट है, ये इंपॉर्टेंट है, एट द सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर, एट द सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर, टेम्परेचर एंड प्रेशर पजेस इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। बहुत ही ब्यूटीफुल चीज है ये, ध्यान दो, इक्वल वॉल्यूम्स, मान लो कि इक्वल वॉल्यूम्स का हम दो बॉक्स बनाए, और क्या रखना है, प्रेशर और टेम्परेचर, अगर यहाँ पी और टी है तो यहाँ प्रेशर और टेम्परेचर पी और टी होना चाहिए। जैसे यहाँ पर मान लो 20 atm है और टेम्परेचर 37°C है, तो यहाँ भी प्रेशर कितना होना चाहिए, 20 atm और 37°C ही। अगर प्रेशर और टेम्परेचर चेंज किए, यानी कि सेम टेम्परेचर और प्रेशर नहीं हुआ, तो ये लॉ यहाँ पर काम नहीं करेगा। सो यू मस्ट कीप द कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर इक्विवेलेंट, इक्वल इन ऑल द सिस्टम। सो अगर हमारे पास मान लो कि दोनों का वॉल्यूम V है, क्या है, दोनों का वॉल्यूम V है, तो इसके अंदर दो डिफरेंट गैस रखते हैं, चलो एक में रखते हैं H2 और दूसरे में रखते हैं O2, प्रेशर सेम है, टेम्परेचर सेम है और इक्वल वॉल्यूम है, यानी कि वॉल्यूम भी दोनों का V है, इक्वल है। तो इस दोनों ही केस में इसमें जितना हाइड्रोजन का नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स रहेगा उतना ही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स O2 का भी उतना ही होगा। यानी कि अलग अलग कंटेनर इमेजिन करो कि दो कंटेनर है आपके पास इक्वल वॉल्यूम का, दो कंटेनर है, दोनों में डिफरेंट गैस है, एक में हाइड्रोजन गैस है, एक में N2 गैस है। तो अगर टेम्परेचर प्रेशर सेम है दोनों में, दोनों का वॉल्यूम सेम है, यानी वॉल्यूम टेम्परेचर एंड प्रेशर अगर सेम है, तो एक में N2 रखो, दूसरे में H2 रखो, तीसरे में O2 रखो, फोर्थ वाले में क्या रख दोगे, मान लो कि हीलियम गैस रखती है, ठीक है। तो चारों ही केस में क्या होगा कि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑल गैसेस विल बी इक्वल टू ईच अदर, सबका नेचर अलग लेकिन टेम्परेचर प्रेशर वॉल्यूम सब कुछ सेम है, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सब में सेम होगा। बात समझ में आ रही है कि अगर मान लो तीन कंटेनर ले लिए इस टाइप का, तीन कंटेनर लिए, तीनों का वॉल्यूम हम वी रखते हैं, एक में CO2 गैस रखती है, एक में H2 गैस रखे, एक में N2 गैस रखे, टेम्परेचर एंड प्रेशर सबके लिए इक्वल है, टेम्परेचर एंड प्रेशर सबके लिए इक्वल है। तो CO2 का अगर X मॉलिक्यूल है इसके अंदर, तो इसके अंदर H2 का भी X मॉलिक्यूल होगा,
और N2 का भी इसके अंदर X मॉलिक्यूल होता है। इसका इसके अंदर मान लो 500 मॉलिक्यूल्स है, इसके अंदर भी 500 ही होगा, इसके अंदर भी 500 होगा, यानी कि वॉल्यूम इक्वल, टेम्परेचर प्रेशर इक्वल, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ गैसेस विल ऑलवेज बी इक्वल, यानी वॉल्यूम इक्वल तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इक्वल। कब? जब टेम्परेचर और प्रेशर सब सारे ही के लिए सेम हो, वॉल्यूम सबका सेम हो। यानी एक रूम में सोचो कि तुम जिस रूम में बैठे हो उस रूम में CO2 गैस है, ऐसा नहीं हो, ठीक है, एक रूम में हमारा CO2 गैस है, दूसरा आइडेंटिकल रूम है उसमें मान लो O2 गैस है, तो दोनों का नेचर अलग है लेकिन टेम्परेचर प्रेशर सब कुछ सेम है, वॉल्यूम सेम है, तो CO2 का जितना मॉलिक्यूल्स इस रूम ए में होगा उतना ही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ O2 विल बी देयर इन द अनदर रूम, राइट। अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स सेम है तो नंबर ऑफ मोल्स भी सेम होगा, समझ में आ रहा है? अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स सेम है तो नंबर ऑफ मोल्स भी सेम होगा, क्योंकि 500 जिसके बराबर होगा नंबर ऑफ मोल्स, वही तो सारे के बराबर, सारे ही केस में नंबर ऑफ मोल्स सबका इक्वल आ जाएगा, राइट, क्योंकि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सेम है तो नंबर ऑफ मोल्स भी सेम है। तो हम बोल सकते हैं इसका एक अनदर एक्सटेंशन बोल सकते हैं कि इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस कंटेन इक्वल नंबर ऑफ मोल्स अगर टेम्परेचर एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर, टेम्परेचर और प्रेशर सेम होगा तो वॉल्यूम अगर सेम है तो हमारे गैस का नंबर ऑफ मोल्स या अमाउंट सेम होगा या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स सेम होगा। तो बेसिकल डिफिनेशन से क्या आ रहा है कि दे पजेस इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, और अगर इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है तो इक्वल नंबर ऑफ मोल्स होगा, तो हम वहां से इसको यहां पर कर सकते हो, इससे काफी न्यूमेरिकल बनता है, ठीक है। तुमको दे दिया जाएगा कि बताओ 22.5 लीटर वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम तो लीटर में भी होता है ना, 22.5 लीटर ऑफ O2 इज इक्वल टू 22.5 लीटर ऑफ N2 एट 200 ppm प्रेशर एंड 37 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर। तो क्या ये सही है या नहीं, तो देखेंगे। अच्छा, दोनों के लिए टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, टेम्परेचर और प्रेशर अगर सेम है तो वॉल्यूम भी सेम है, और अगर वॉल्यूम सेम है तो इक्वल नंबर ऑफ मोल होना चाहिए, इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होना चाहिए, यानी कि ये ऑप्शन हमारा करेक्ट है। तो कुछ इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है, इक्वल नंबर ऑफ वॉल्यूम बट एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर विल कंटेन इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, और इक्वल नंबर मॉलिक्यूल्स है तो इक्वल नंबर ऑफ मोल्स। दिस इज ऑल अबाउट आवर 5 लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस। इस ये थ्योरेटिकल है लेकिन समझने वाला चीज, एवोगैड्रो लॉ इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसका एप्लीकेशन बाद में आएगा, न्यूमेरिकल्स में आएगा, राइट। न्यूमेरिकल बनता है हमारा लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन पे भी हमारा न्यूमेरिकल बनता है, और अच्छा अच्छा न्यूमेरिकल बनता है या क्वेश्चन बनता है, उसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे। सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज टॉपिक, और अब हो गया हमारा समर कोर्स स्पेशली, अब देखो हम आ रहे हैं कि नहीं अगले लेक्चर में, तो आगे की बात आगे डिस्कस करेंगे। आई एम वेरी हैप्पी दैट ऑल ऑफ यू हैव यू नो एंथुजियास्टिकली इन्वॉल्व इन द समर कोर्स फैसिलिटी, एंड आई बिलीव दैट यू ऑल हैव यू नो गॉट बेनिफिट्स, अ लॉट ऑफ बेनिफिट्स फ्रॉम आवर कोर्स। जिनके लिए अभी तक तकलीफ है वो इंडिविजुअली कॉन्टेक्ट करो, बहुत सारा चीज है जिसको डिस्कस किया जा सकता है, क्वेश्चंस पूछो, क्वेश्चंस बताएंगे, NCERT सॉल्व करो, घर में रहो, खुश रहो और बहुत अच्छे से रहना है, ठीक है, चलो ऑल द बेस्ट।